is wrong. Now, minerals are not found in blood. Minerals are found because 1% part is the inorganic part. So they are found. So that means B, C, D are right. A and E are wrong. Now let's see the options. We can find this option here. D. That is B, C and D are correct and A and E are wrong. So the answer is D. Now RBCs are formed in. Now students, RBC, WBCs जो होते हैं ये form होते हैं adult life में in bone marrow, that is in red bone marrow. And embryonic life में blood is formed inside liver and spleen. So now question में mention नहीं किया है whether they are talking about embryonic life or whether they are talking about adult life. और जब mention नहीं होता है तो हम हमेशा adult life को consider करते हैं. So here the answer would become D, that is bone marrow. All right? Now in embryonic stage, here they are asking you particularly, embryonic stage में it is formed in liver and spleen. So the answer is A. It's a direct question. Same with the WBC. Now mark the odd one out. Now let's see. If we talk about RBC students, red blood cells. क्यों बोलते हैं red blood cells? क्योंकि इनके अंदर hemoglobin मिलता है और hemoglobin जो है ये red pigment है, because of which they become red in color. RBC का main important character है कि इसमें सभी cell organelles absent होते हैं mature RBC में, specially nucleus भी absent होता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जगह में hemoglobin accommodate कर सके. So we can write that they are enucleated. Human RBC जो होता है वो circular and biconcave होता है, एकदम carom की गोटी की तरह. अगेन ताकि सरफेस एरिया बढ़ जाए, ज़्यादा हीमोग्लोबिन कैरी हो और हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी कर सके. दिस इज द मेन फंक्शन. नाउ आरबीसी का नॉर्मल नंबर होता है 5 to 5.5 million पर 100 ml ब्लड. दिस इज द नॉर्मल. अगर आरबीसी काउंट बढ़ जाए देन इट इज कॉल्ड पॉलीसाइथीमिया. दिस इज इंक्रीज आरबीसी काउंट. लाइक the person who are living in hilly areas or if there is a bone tumor, then these number will increase. Or athletes jo regular exercising karte hain, unki body ko bahut zyada oxygen ki zarurat hoti hai, to automatically RBC count increases. Now RBCs jo hote hain students, ye destroy hote hain jo old RBCs hain. Inka jo lifespan hota hai it is about 120 days, that is about 4 months. और इसके बाद में ये स्प्लीन में डिस्ट्रॉय होते हैं. सो इनकी जो ग्रेवयार्ड है, इनकी जो कब्रिस्तान है, वो है स्प्लीन. दिस इज अबाउट आरबीसी. मेन पॉइंट्स हम ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहे हैं डिटेल्स. इफ यू टॉक अबाउट WBC, वाइट ब्लड सेल्स, इनका नंबर होता है स्टूडेंट्स 4 to 11,000. इन सम बुक्स इट इज रिटन 6,000 to 11,000. हेयर इट इज 4,000 to 11,000, अगेन पर 100 ml और पर क्यूबिक mm ऑफ ब्लड. दैट मीन्स बहुत कम है, या मिलियंस में है या थाउजेंड्स में है. ये मेन डिफेंस सेल्स हैं एंड इनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है. और अलग अलग WBC में अलग अलग टाइप का न्यूक्लियस है, अलग अलग शेप का न्यूक्लियस है. सो दे हैव पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर. That means they have different shapes of nucleus in different WBC. Now WBCs are basically of two types. अगर इनमें granules present है तो granulocytes, और अगर granules present नहीं है तो agranulocytes. Total का 70% is granulocyte and 30% is agranulocyte. Now granulocytes can be neutrophils which are maximum about 60 to 65%, then basophils which are minimum 0.5 to 1%, and then there are acidophils or eosinophils. So in sub में से, सारे WBC में से ये maximum है और ये minimum है. Basophils secrete करते हैं heparin, histamine,
एंड सीरोटोनिन. ये सीरोटोनिन इज अ वैसो कंस्ट्रिक्टर, हिस्टामिन इज अ वैसो डायलेटर, हिपैरिन इज एंटी क्वागुलेंट ऑफ ब्लड, वी हैव रेड. न्यूट्रोफिल्स फैगोसिटिक है, ये जर्म्स एंड बैक्टीरियाज को किल करेंगे. एसिडोफिल्स एंटी हिस्टामिनिक हैं, एलर्जी के टाइम पे बढ़ के एलर्जी को फाइट करते हैं, सो दे आर एंटी एलर्जिक. ये मेन रोल्स हमने पढ़े हैं. ए ग्रैन्यूलोसाइट्स अगेन टू टाइप्स के हैं, मोनोसाइट्स जो अबाउट 5% होते हैं, दे आर द लार्जेस्ट ब्लड सेल्स. दिस इज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. काम वही है, फैगोसाइटिक है. एंड देन लिम्फोसाइट्स ये 25% होते हैं, यानी सेकेंड मैक्सिमम. अगेन द सेम वर्क इज देयर. दिस इज अ ब्रॉडर क्लासिफिकेशन. सो अगर हम कंपेयर करें तो अगर सपोज इफ लेट मी राइट वन मोर प्लैटलेट्स, थर्ड टाइप. प्लैटलेट्स जो होते हैं स्टूडेंट्स, इनका मेन फंक्शन ब्लड क्लॉटिंग में होता है, ब्लड क्वैगुलेशन में. जब भी हमें ब्लीडिंग होती है तो जो ब्लड रुकता है हमारा, और वो इसलिए होता है क्योंकि एक सब्सटेंस रिलीज करते हैं जिसे थ्रोम्बोप्लास्टिन कहते हैं, वहाँ से शुरुआत होती है. दे सिक्रीट दिस. ये लैक्स में होते हैं, अराउंड 1.5 to 2.5 lakhs अगेन पर क्यूबिक mm ब्लड. सो स्टूडेंट्स अगर हम कंपेयर करें, ये मिलियंस में हैं, ये थाउजेंड्स में हैं, और ये लैक्स में हैं. अगर हम इनका रेशियो लिखना चाहें तो रेशियो कैसा बनेगा इनका? सपोज WBC इज टू RBC इज टू प्लैटिन, कैसे भी क्वेश्चन आ सकता है. सबसे कम WBC है 1, सबसे ज़्यादा RBC है 620. दिस इज़ द रेशियो, यानी एक WBC पे 600 RBC एंड 20 प्लैटलेट्स है. रेशियो आगे पीछे कैसे भी पूछ सकते हैं, जिस तरह से पूछा है उसी ऑर्डर में आपको आंसर करना पड़ेगा. सो नाउ लेट्स ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चन. मार्क द ऑड आउट. मोनोसाइट इज अ WBC, न्यूट्रोफिल इज अ WBC, लिम्फोसाइट इज अ WBC, एरिथ्रोसाइट्स आर RBC. सो दिस इज ऑड. ऑल द अदर थ्री आर WBC. लार्जेस्ट RBC आर फाउंड इन. नाउ स्टूडेंट्स लार्जेस्ट RBC एम्फीयूमा के होते हैं, विच इज एन एम्फीबियन. सो द आंसर इज सी, एम्फीयूमा विच इज एन एम्फीबियन. स्मॉलेस्ट RBC मस्क डियर के होते हैं. नाउ न्यूक्लियस एंड माइटोकॉन्ड्रिया आर एबसेंट इन. नाउ दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. दे आर एबसेंट इन RBC, मेमेलियन RBC, एंड दैट टू इन मेच्योर वन. इमेच्योर में नहीं, क्योंकि इमेच्योर को तो ग्रो करना है. सो माइटोकॉन्ड्रिया विल बी देयर, न्यूक्लियस इज देयर, बट एज सून एज दे फुली मेच्योर, न्यूक्लियस एंड ऑल द सेल ऑर्गेनेल्स, सेंट्रियोल, माइटोकॉन्ड्रिया, गॉल्जी बॉडी, एवरीथिंग इट डिसअपियर्स, सो दैट मोर एंड मोर हीमोग्लोबिन कैन बी अकोमोडेटेड. सो द आंसर इज मेच्योर मैमेलियन एंड नॉट यंग मैमेलियन. नाउ इन द ब्लड जनरली, नाउ जनरली सबसे ज़्यादा क्या होते हैं? RBC, फिर प्लैटलेट्स, और फिर WBC. सो RBCs आर मोर इन नंबर दैन WBC. सो द आंसर इज बी. नाउ पॉलीसाइथीमिया रेफर्स टू एबनॉर्मल इंक्रीज इन. वी हैव जस्ट सीन पॉलीसाइथीमिया इज इंक्रीज इन द RBC काउंट. सो द आंसर वुड बी सी, दैट इज एरिथ्रोसाइट्स. द अदर नेम फॉर RBC इज एरिथ्रोसाइट्स बिकॉज दे आर रेड इन कलर. लिम्फोसाइट्स अगर बढ़ेंगे तो उसे लिम्फोसाइटोसिस कहते हैं. इओसिनोफिल्स अगर बढ़ेंगे तो उसे इओसिनोफिलिया कहते हैं. सो द आंसर इज सी. नाउ डायपिडिसिस इज, स्टूडेंट जी हम एज इट इज डायरेक्ट लिख चुके हैं. डायपिडिसिस का मतलब होता है जब ब्लड कैपिलरी में से जहाँ भी इंजरी हुई है, इन्फ्लेमेशन हुआ है, वहाँ ब्लड सप्लाई बढ़ा दी जाती है ताकि ज़्यादा ऑक्सीजन मिले क्योंकि टिश्यू डैमेज हुआ है, प्लस वहाँ पे WBCs पहुँचाने हैं ताकि वो फाइट कर सके वहाँ पे जो भी जर्म्स हैं, इन्फेक्शंस हैं. तो WBCs जो है वो जनरली अमीबॉइड शेप के होते हैं और वो ब्लड कैपिलरी की वॉल से स्क्वीज करके उस टिश्यू में आ जाते हैं ताकि वो वहाँ पर जाके फाइट कर सके. एंड दैट स्क्वीजिंग ऑफ WBC आउट ऑफ द ब्लड कैपिलरी इज कॉल्ड डायपिडिसिस. वी हैव रिटन दिस डेफिनेशन. सो नाउ इट इज द स्क्वीजिंग ऑफ लिम्फोसाइट्स थ्रू कैपिलरी वॉल. एक्चुअली नॉट जस्ट लिम्फोसाइट्स, WBCs बेसिकली, बट यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन इज बिकॉज लिम्फोसाइट इज अगेन अ टाइप ऑफ WBC. सो द आंसर इज डी.
Now, which is true for leukocyte? Leukocyte means we are talking about WBC. They are non-nucleated. No, they are nucleated. And in fact, they have different shapes of nucleus. Neutrophil mein multilobular nucleus hota hai. Basophils mein trilobular. Acidophils mein bilobular. Monocytes mein oval. U-shaped. Horseshoe-shaped. And lymphocytes mein oval. Hum sab likh chuke hain. So, they have nucleus. So, this is wrong answer. They are produced in thymus. No, they are also produced in red bone marrow in the adults. They can squeeze through the blood capillary. Yes, abhi humne discuss kiya diapedesis. So, this is right. So, this is the right answer. C. Now, let's see the next question. The most abundant type of WBC. Sabse zyada kaun se students? Ye, neutrophils. So, let's see. Answer is B. Neutrophils. Minimum kaun se hote? Basophils. लार्जेस्ट कौन से होते हैं मोनोसाइट्स ये तीनों क्वेश्चंस पूछते हैं आगे ये क्वेश्चन देखिए लार्जेस्ट कॉर्पस्कल इज मोनोसाइट ए नाउ ए ग्रैन्यूलोसाइट्स आर ए ग्रैन्यूलोसाइट्स आर मोनोसाइट्स एंड लिम्फोसाइट्स आइए देखिए कहां पर है ये ऑप्शन मोनोसाइट एंड लिम्फोसाइट सो द आंसर इज डी Granulocytes are neutrophil, basophils and acidophils. Now, thromboplastin is required for blood clotting and it is produced by. Now, we know thromboplastin kaun secrete kar raha hai students? Abhi humne dekha platelets. So, the answer is A. It is produced by platelets. Then, number of blood platelets per cubic mm of blood. It is in lakhs. It is 1.5 to 2.5. Some book says 3, some 3.5. Ek approximate value hai. So the answer is here. 2.5 to 3.5. It is not in 1000. It is not in millions. It is not 10, 15 lakhs. It is this. Let me correct like this. 1.5 say 3 lakhs. This is an average. Now megakaryocytes. Now. स्टूडेंट्स जो रेड बोन मैरो है लेट मी राइट रेड बोन मैरो इसमें टू टाइप के सेल्स रहते हैं एक होते हैं जिन्हें हम कहते हैं माइलोब्लास्ट ये माइलोब्लास्ट से ये स्टेम सेल है जिससे आरबीसी फॉर्म होता है और डब्ल्यूबीसी भी फॉर्म होते हैं और एक और टाइप के स्टेम सेल मतलब वो सेल जो कि कोई भी दूसरे सेल में कन्वर्ट हो सकता है हमने पढ़ा था यहाँ होता है मेगा कैरियोब्लास्ट ये कन्वर्ट होता है मेगा कैरियोसाइट में और उससे बडिंग ऑफ प्रोसेस होकर फाइनली बनते हैं प्लैटिलेट्स एंड दिस हैपन्स विद बडिंग ऑफ इसीलिए प्लैटिलेट्स में न्यूक्लियस नहीं होता है और जो लोअर वर्टिब्रेट के प्लैटिलेट्स हैं जिनमें कि न्यूक्लियस होता है उसे थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं सो मेगा कैरियोसाइट्स क्या बनाएंगे प्लैटिलेट्स बनाएंगे माइलोब्लास्ट क्या बनाएंगे आरबीसी एंड डब्ल्यूबीसी बनाएंगे सो मेगा कैरियोसाइट प्रोड्यूस दिस ब्लड प्लैटिलेट्स विच वन ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट प्ले अ रोल इन ब्लड क्वैग्यूलेशन नाउ स्टूडेंट्स हमने ब्लड क्वैग्यूलेशन के 13 फैक्टर्स पढ़े थे इफ यू रिमेंबर हमने उनके लिए ट्रिक भी बनाई थी और उन्हें सीरियल ऑर्डर में लर्न किया था ब्लड क्वैग्यूलेशन का जो प्रोसेस है उसमें बेसिकली थ्री प्रोसेसेस होने हैं सबसे पहले तो हमें थ्रोम्बोकाइनेज एंजाइम को एक्टिवेट करना है क्योंकि ये एंजाइम जब एक्टिवेट होगा तो ये एंजाइम प्रोथ्रोम्बिन जो फैक्टर नंबर 2 है एक प्लाज्मा प्रोटीन है उसे एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करेगा दैट इज थ्रोम्बिन इसमें कैल्शियम आयन्स भी पार्टिसिपेट करते हैं विच आर फैक्टर नंबर 4 क्लॉटिंग फैक्टर नंबर 4 और ये जो थ्रोम्बिन है ये फिर कन्वर्ट करता है फैक्टर नंबर 1 दैट इज फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में यानी बेसिकली अगर हम बात करें तो थ्री प्रोसेसेस होते हैं थ्री मेन स्टेप्स हैं इन द प्रोसेस ऑफ ब्लड क्वैग्यूलेशन नंबर 1 इज एक्टिवेशन लेट मी राइट ब्लड क्लॉटिंग नंबर 1 इज एक्टिवेशन ऑफ थ्रोम्बोकाइनेज हमने इसकी सारी डिटेल्स पढ़ी थी वी आर नॉट गोइंग इनटू दैट थ्रोम्बोकाइनेज ये थ्रोम्बोकाइनेज क्या करेगा
second step is prothrombin, which is factor number 2. This will be converted into thrombin. This is the active form. और यहाँ पे कैल्शियम आयन्स भी लगते हैं जो फैक्टर नंबर 4 है. दिस इज द सेकेंड स्टेप. एंड दिस थ्रोम्बिन विल कन्वर्ट फाइब्रिनोजन, अगेन अ प्लाज्मा प्रोटीन, फैक्टर नंबर 1, इनटू फाइब्रिन. दिस इज द थर्ड स्टेप. ये फाइब्रिन जो है ये इनसॉल्युबल होता है, ये एक नेटवर्क जाल बनाएगा और इसमें आके आरबीसी डब्ल्यूबीसी सब फंस जाएंगे. दिस इज ब्लड क्लॉट. एंड विद इन 24 आवर्स इसमें से प्लाज्मा प्रोटीन्स नहीं छन के आ पाएंगे, आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स नहीं आएंगे, यानी क्या आएगा, प्लाज्मा विच इज अ लिक्विड पार्ट, दैट मीन्स देर आर नो आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स, और उस प्लाज्मा में भी प्लाज्मा प्रोटीन्स नहीं होंगे. एंड दिस इज कॉल्ड सीरम. और क्योंकि इसमें प्लाज्मा प्रोटीन्स नहीं है, इट does not clot. ये हमने सब पढ़ा था. This is the main step. Now, क्या क्या required है? Prothrombin जो liver में बनता है, इसके formation के लिए vitamin K important है. अगर vitamin K नहीं होगा तो prothrombin का liver में synthesis नहीं होगा और ये steps भी नहीं बढ़ पाएंगे भले ही thrombokinase हमारे पास available हो. So now let's see. Which of the following does not play a role in blood? Does not play. Vitamin K तो role play कर रहा है by forming prothrombin, indirect role. Fibrinogen is definitely, this is factor number 1. Calcium ions are also playing role, but vitamin D का कोई role नहीं है. Vitamin D जो है हम आगे पढ़ेंगे digestion के chapter में, इसका main role होता है intestine से calcium और phosphorus के absorption को बढ़ाना. So D does not cause any role in the blood clotting. Now, which one of the following enzyme induce fibrin formation during blood coagulation? कौन सा enzyme responsible है students? अभी हमने देखा this thrombokinase. So it's a direct question, thrombokinase. Now, which step in blood coagulation will not occur in the absence of vitamin K? अगर vitamin K नहीं होगा तो प्रोथ्रॉम्बिन का लिवर में सिंथेसिस नहीं होगा. सो सिंथेसिस ऑफ प्रोथ्रॉम्बिन विल नॉट हैपन. सो द आंसर इज, सॉरी आई एम सॉरी, इट इज एक्चुअली ए, दैट इज प्रोथ्रॉम्बिन नहीं सिंथेसाइज होगा जैसा कि हमने डिस्कस किया अभी. लिवर में वो बनेगा ही नहीं और ब्लड क्लॉट नहीं होगा, कंटिन्यूस ब्लीडिंग होगी. इसीलिए मैंने आपको बताया था न्यू बॉर्न बेबीज को जैसे ही दे आर बॉर्न विटामिन के का इंजेक्शन इंजेक्ट किया जाता है. नाउ अ ड्रॉप ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग इज प्लेस्ड सेपरेटली ऑन 4 स्लाइड्स विच विल नॉट क्लॉट. ब्लड सीरम विल नॉट क्लॉट, वी हैव जस्ट सीन इट विल नॉट क्लॉट. प्लाज्मा विल क्लॉट क्योंकि प्लाज्मा में 7-8% प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं जिसमें फाइब्रिनोजन है, प्रोथ्रॉम्बिन है, सो इट विल क्लॉट. होल ब्लड फ्रॉम पल्मोनरी वेन, ये तो ब्लड है तो इसमें प्लाज्मा भी होगा, सो डेफिनेटली इट विल क्लॉट. सैम्पल फ्रॉम थोरैसिक डक्ट ऑफ लिम्फैटिक सिस्टम, दिस विल ऑल्सो हैज प्लेटलेट्स एंड सम प्लाज्मा प्रोटीन्स. हमने पढ़ा था कि लिम्फ में आरबीसीज नहीं होते, डब्ल्यूबीसीज बहुत सारे होते हैं, लेकिन प्लाज्मा प्रोटीन्स कुछ अमाउंट में होते हैं, सो इट विल ऑल्सो क्लॉट. बट सीरम हैज नो प्लाज्मा प्रोटीन्स. इसीलिए जब लैब टेक्नीशियन हमारा ब्लड विड्रॉ करता है तो पहले उसे सीरम में कन्वर्ट करते हैं ताकि वो क्लॉट नहीं हो और फिर उसका एनालिसिस किया जाता है. ये हम क्लास में डिस्कस कर चुके हैं. सो ब्लड सीरम विल नॉट क्लॉट. सो द आंसर इज ए. नाउ सीरम इज, व्हाट इज सीरम? नाउ सीरम इज, we have just seen serum is blood minus plasma protein, sorry plasma minus plasma protein. And what is plasma? Plasma is equal to blood minus blood cells, क्योंकि 55% plasma था blood में, 45% blood cells थे. blood में से blood cells निकाल दीजिए तो plasma बनेगा, plasma में से plasma proteins निकाल दीजिए तो serum बनेगा. So, serum is blood without
कॉर्पस्कल्स, यानी देर आर नो आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स एंड देर आर नो प्लाज्मा प्रोटीन्स. सो दिस इज द आंसर. ये दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं, हम डिटेल पढ़ चुके हैं. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज एन एंटी क्वैगुलेंट एंड चेक्स ब्लड क्वैगुलेशन इन ब्लड वेसल्स. नाउ एंटी क्वैगुलेंट, वी नो दैट आर ब्लड हैज अ नेचुरल एंटी क्वैगुलेंट विच इज हिपैरिन. और हिपैरिन जो है ये हमारे ब्लड को लिक्विड स्टेट में रहने में हेल्प करता है, ब्लड को क्लॉट होने से रोकता है. इसीलिए जो थ्रोम्बोकाइनेज है वो जब फॉर्म होता है तो वो सबसे पहले इस हिपैरिन को न्यूट्रलाइज कर देता है सो दैट इट डज नॉट इंटरफेयर इन द प्रोसेस ऑफ ब्लड क्वैगुलेशन. सो दे आर आस्किंग एंटी क्वैगुलेंट, सो द आंसर वुड बी ए, दैट इज हिपैरिन. नाउ विच ऑफ द फॉलोइंग इज द एंटीक्वैगुलेंट यूज इन ब्लड सेल काउंटिंग. दैट मीन्स हियर दे आर टॉकिंग अबाउट आर्टिफिशियल क्वैगुलेंट्स. और आर्टिफिशियल क्वैगुलेंट्स में हमने स्टूडेंट्स तीन नाम पढ़े थे जो लैब्स में यूज करते हैं. इफ यू रिमेंबर, लेट मी राइट हियर, दे आर आर्टिफिशियल और दे आर यूज इन लैब. हिपैरिन तो नेचुरल एंटीक्वैगुलेंट है जो नेचर ने ही हमारे बॉडी में ब्लड में दिया है. एंड आर्टिफिशियल एंटीक्वैगुलेंट्स जो लैब में यूज होते हैं, हमने तीन नाम पढ़े थे इनके, दे आर सोडियम सिट्रेट, सोडियम ऑक्सलेट एंड EDTA. ये फ्री कैल्शियम आयंस के साथ बाइंड करते हैं. फ्री कैल्शियम आयंस जब नहीं रहेंगे तो ये स्टेप हिंडर हो जाएगा एंड क्लॉटिंग विल बी अफेक्टेड, देयर विल बी नो क्लॉटिंग. सो नाउ लेट्स सी the hair, this is EDTA. So the answer would be EDTA. Now the difference between blood and lymph is, अभी हमने discuss किया students, lymph जो है blood ही filter होके lymph बनाता है, but इसमें ना तो RBCs आते हैं ना platelets आते हैं, WBCs बहुत सारे हैं और blood plasma proteins भी हैं, कम हैं blood के comparison में, but they are present. That is why lymph will clot. So what is lymph now? Lymph has blood has WBC, lymph has RBC. No, lymph is colorless. Lymph has no RBC. Then blood has RBC and WBC while lymph has no cells. This is also wrong. Lymph has WBCs. Mainly lymphocytes are present. So blood has both RBC and WBC while lymph has only WBC. This is the correct answer. Now, this is about the connective tissue part. Connective tissue में हमने vascular connective tissue में blood और lymph के important points को discuss कर लिया है और हमारा epithelial tissue और connective tissue का discussion complete हो गया. Now, animals have total four types of tissue. So now we are dealing with the third type of tissue, animal tissue, and that is the muscular tissue. मस्क्यूलर टिश्यू मीन्स जो मसल्स फॉर्म करेगा. और मसल्स तीन टाइप की होती हैं स्टूडेंट्स, स्केलेटल मसल्स जो हमारे कंट्रोल में हैं, स्मूथ मसल्स जो इनवॉलेंट्री हमारे बॉडी ऑर्गन्स की मसल्स हैं, एंड बॉडी ऑर्गन में पर्टिकुलरली हार्ट की मसल्स, दैट इज कार्डियक मसल्स. नाउ लेट्स जस्ट टॉक अबाउट देम इन शॉर्ट. स्केलेटल, देन स्मूथ एंड देन कार्डियक. वी आर राइटिंग ओनली द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, हम डिटेल्स पहले ही पढ़ चुके हैं. स्केलेटल मसल जो हमारी बोन से अटैच होंगी, अटैच टू स्केलेटन बाय टेंडन्स. स्मूथ मसल्स इंटरनल ऑर्गन्स में मिलेंगी एंड ये हार्ट में मिलेंगी. हार्ट प्लस हमने पढ़ा था जो सुपीरियर वेने केवा, इन्फीरियर वेने केवा, उनकी जस्ट एंट्री पे मिलेंगी. नाउ स्केलेटल मसल कैसा होता है? इट इज लाइक दिस. इट इज सिलेंड्रिकल एंड इसमें मायोफाइब्रल्स होते हैं, स्पेशल अरेंजमेंट होता है लाइक दिस. सो डार्क बैंड्स लाइट बैंड्स दिखते हैं इसमें लाइक दिस. देर आर डार्क बैंड्स एंड लाइट बैंड्स विच कैन बी सीन, डार्क एंड लाइट बैंड्स. इसीलिए इन्हें स्ट्राइटेड मसल्स भी कहते हैं और ये हमारे कंट्रोल में है, सो दे आर वॉलेंट्री मसल्स. और आप थोड़ी भी एक्सरसाइज करें तो आपकी मसल्स थक जाती हैं, यानी इनमें फटीग भी मिलता है. इनकी आउटर कवरिंग को सार्कोलेमा कहते हैं, इनके साइटोप्लाज्म को सार्कोप्लाज्म कहते हैं
और इनमें मल्टीपल न्यूक्लियस मिलते हैं, ये हमने पढ़ा था. दैट मीन्स दे हैव सिंसाइशियम कंडीशन. दीज आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स. स्मूथ मसल्स का सेल इस तरह का होता है, लाइक दिस. इट इज स्पिंडल शेप, यूनी न्यूक्लिएटेड एंड अनस्ट्राइएटेड. देर आर नो स्ट्राइएशंस. इट इज इनवॉलेंट्री, नॉट अंडर आर कंट्रोल. फटीक जनरली नहीं होता बिकॉज ये स्लो कॉन्ट्रैक्शन शो करती है. इफ वी टॉक अबाउट कार्डियक मसल्स, कार्डियक मसल्स आर अगेन सिलेंड्रिकल बट दे आर ब्रांच्ड. क्यों? क्योंकि कार्डियक मसल्स को मिलकर कॉन्ट्रैक्शन करना है. सो दे आर सिलेंड्रिकल, दे हैव सिलेंड्रिकल बट दे आर ब्रांच्ड. सपोज ये यूनी न्यूक्लिएट होती है मोस्टली. कार्डियक मसल का एक स्पेशल कैरेक्टर था कि इनमें इंटरकैलेटेड डिस्क मिलती है जो इम्पल्सिस को, इलेक्ट्रिक चार्जेस को एक सेल से दूसरे सेल तक ट्रांसफर कर सकती हैं. बिकॉज जो ऐसे नोड हमने पढ़ा था, ऐसे हम आगे पढ़ेंगे, आई एम सॉरी, ऐसे नोड जो हार्ट हमारा जो है वो मायोजेनिक है, तो उसमें जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेज हैं वो एक सेल से दूसरे सेल, दूसरे तीसरे सेल, एक एक कार्डियक सेल तक पहुंचानी है. सो दे हैव स्पेशल इलेक्ट्रिकल कपलिंग सिग्नल्स, इंटरकैलेटेड डिस्क. वी विल टॉक अबाउट दिस, हम इसको बहुत डिटेल में समझेंगे. अभी इतना पता होना चाहिए कि ये कार्डियक मसल्स में होती हैं. एंड दे नेवर गेट फटीग, ये थकती कभी नहीं है. अगर ये थक गई तो फिर हमारा काम खत्म हो गया, ठीक है. सो ये एक बेसिक फंक्शंस थे. एंड डेफिनेटली ये भी हमारे कंट्रोल में नहीं है, दे आर ऑल्सो इनवॉलेंट्री. नाउ लेट्स ट्राई टू सॉल्व ऑल द क्वेश्चंस रिलेटेड टू मस्क्यूलर टिश्यू. सार्कोलिमा इज फाउंड ओवर. सार्कोलिमा किसके ऊपर मिल रही है? स्केलेटल मसल सेल के ऊपर. सो द आंसर इज स्केलेटल मसल फाइबर. स्केलेटल मसल सेल लंबा होता है तो उसे मसल फाइबर भी कहते हैं. स्ट्राइशंस आर ड्यू टू. स्ट्राइशंस क्यों है? स्टूडेंट्स मायोफाइब्रिल्स तो तीनों में ही प्रेजेंट हैं, लेकिन यहाँ इनका अरेंजमेंट इस तरह से है कि डार्क एंड लाइट जोन्स बनते हैं. सो इट इज़ ड्यू टू स्पेशलाइज्ड अरेंजमेंट्स ऑफ मायोफिलामेंट्स, नॉट द प्रेजेंस. दे आर प्रेजेंट इन स्मूथ मसल सेल ऑल्सो, बट दे विल बी प्रेजेंट लाइक दिस. सो ऐसे कोई बैंड्स नहीं बन रहे. यहाँ पे प्रॉपर बैंडिंग हो रही है बिकॉज ऑफ स्पेशलाइज्ड अरेंजमेंट्स. दे आर अरेंज्ड वन बिलो द अदर, पैरेलली अरेंज्ड होते हैं. We'll read when we'll talk about the locomotion and movement chapter. So the answer is D. Which of the tissue changes the diameter of blood vessel? Now, blood vessel ki teen layers hoti hai. Suppose this is a blood vessel, artery or vein, not capillary. Capillary mein to single layer hoti hai. Thinnest blood vessel hai. Isme teen layers hongi. Sabse andar epithelial layer hogi, which is called tunica interna. इसके ऊपर इसकी वॉल में मसल लेयर होगी जो थिकेस्ट लेयर है, स्मूथ मसल्स होंगे, हमारे कंट्रोल में नहीं है. सो दिस इज ट्यूनिका मीडिया. और सबसे ऊपर कनेक्टिव टिश्यू की लेयर होगी सबसे बाहर की तरफ, ताकि इसे प्रोटेक्शन मिल सके, ट्यूनिका एक्सटर्ना. ये पूरी एक ब्लड वेसल है, ये ल्यूमन है जहाँ पे ब्लड फ्लो कर रहा है. सो डायमीटर कौन कंट्रोल करेगा? मसल. अगर ये मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा, इस मसल में कॉन्ट्रैक्शन होगा मस्कुलर लेयर में, सो डायमीटर विल डिक्रीज. ये रिलैक्स होंगे सो डायमीटर विल इंक्रीज. सो डायमीटर कौन कंट्रोल करेगा? मस्कुलर टिश्यू. वेसल हैज कनेक्टिव टिश्यू आउटसाइड एक्सटर्ना, वेसल हैज एपिथेलियम इंटरना, नर्वस टिश्यू, क्योंकि हर ब्लड वेसल के पास नर्व सप्लाई भी पहुंचेगी जो उसे इंस्ट्रक्शंस देगी. बट डायमीटर विल बी कंट्रोल्ड बाय मस्कुलर टिश्यू. इट्स अ वेरी नाइस क्वेश्चन, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो एग्जाम में आया हुआ है. सो मस्कुलर टिश्यू. नाउ इंटरकैलेटेड डिस्क आर फाउंड इन. डायरेक्ट क्वेश्चन, इंटरकैलेटेड डिस्क कहाँ मिलती है स्टूडेंट्स? दे आर फाउंड इन कार्डियक मसल्स. वी हैव जस्ट सीन दे आर इलेक्ट्रिकल कपलिंग जंक्शंस, इलेक्ट्रिकल जंक्शंस. नाउ लेट्स कम टू द नर्वस टिश्यू. This is about, this, these are the main features about the third type of animal tissue, that is the muscular tissue. Now the fourth and the last type of animal tissue is the nervous tissue. Nervous tissue jo basically sare signals sense organs se brain, spinal cord tak lekar jayega,
और फिर वहाँ पे इस इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग होगी और फिर वो इंफॉर्मेशन मसल को, ग्लैंड को, बॉडी को पहुँचाई जाएगी और हमारा रिएक्शन या रिस्पॉन्स शो होगा. दिस ऑल इज डन बाय द नर्वस टिश्यू. और नर्वस टिश्यू बना हुआ है नर्वस सेल्स का. नर्वस टिश्यू जो है ये, इसमें टू टाइप के सेल्स होते हैं. वन इज द मेन स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट, दैट इज द न्यूरॉन्स, एंड दे आर ओनली 33% टोटल नर्वस टिश्यू की, जबकि ये मेन स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट है. एंड द नेक्स्ट इज द न्यूरोग्लिया सेल्स, दे आर 67%. दे आर सपोर्टिंग सेल्स, रिपेयरिंग सेल्स, प्रोटेक्टिव सेल्स. ये डायरेक्टली इंफॉर्मेशन के ट्रांसमिशन में हेल्प नहीं कर रहे हैं, बट ये न्यूरॉन्स को सपोर्ट कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं, रिपेयर कर रहे हैं, ये इनका काम है. नाउ न्यूरोग्लिया अगेन कैन बी ऑफ मेनी टाइप्स, हमने पढ़ा था. एस्ट्रोसाइट्स जो ब्लड ब्रेन बैरियर बनाते हैं, देन जो माइलिन शीथ बनाते हैं वो, लाइक श्वान सेल्स outside the central nervous system we have discussed, then oligodendrocytes which secretes myelin sheath inside the central nervous system, so they produce myelin sheath. We have seen how this happens. Then there are microglia which are phagocytic cells which will destroy the germs which are entering into the nervous system, so they are phagocytic. So these are some of the neuroglia supporting cells. Now if we come to neuron, iski important cheez ye hai ki they don't divide. And why they don't divide? Kyunki inme sab hai, nucleus hai, sare cell organelles hain, but centriole ya to absent hota hai ya immature hota hai. So they have immature or absent centriole. This is important question students. Now अगर हम एक न्यूरॉन के स्ट्रक्चर की बात करें, इसमें तीन पार्ट्स होते हैं. एक सेल बॉडी जिसमें न्यूक्लियस है, यहां से इंफॉर्मेशन आ रही है, सो दे आर कॉल्ड डेंड्राइट्स, और यहाँ प्रोसेस होगी इन्फॉर्मेशन. सो दिस इज द सेल बॉडी और सोमा और साइटॉन, और यहाँ से इन्फॉर्मेशन आगे जाएगी अगले न्यूरॉन के पास. दिस इज द एक्सॉन. एक्सॉन टू टाइप के हो सकते हैं. अगर माइलिन शीथ नहीं है तो नॉन माइलिनेटेड, और अगर माइलिन शीथ है, माइलिन शीथ किसकी बनी हुई है स्टूडेंट्स, लिपिड की है, स्फिंगोमाइलिन लिपिड. इट्स अ लिपिड, सो इट एक्ट्स एज इंसुलेटर, ताकि इम्पल्स जल्दी जल्दी ट्रांसमिट हो और फास्टर कंडक्शन हो. हमने पढ़ा था, हम और डिटेल में नर्वस सिस्टम में पढ़ेंगे. सो लेट अस सपोज दिस इज द माइलिन शीथ. माइलिन शीथ कौन बना रहे हैं, श्वान सेल्स या ऑलिगोडेंड्रोसाइट्स. लेट अस ड्रॉ फ्यू ऑफ देम. आई एम ड्रॉइंग अ वेरी रफ डायग्राम. और बीच बीच में ये जो जगह है जहाँ माइलिन शीथ नहीं है, इसे हमने कहा था नोड्स ऑफ रैनवियर. रैनवियर साइंटिस्ट के नाम पे, दिस इज लेट्स से श्वान सेल एंड दिस इज द माइलिन शीथ. सो दीज आर द बेसिक स्ट्रक्चर्स ऑफ एन एक्सॉन. एक और स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट होता है स्टूडेंट्स, जो सिर्फ या तो सेल बॉडी पे मिलता है या डेंड्राइट्स पे मिलता है, जिसे हमने निसल्स ग्रैन्यूल्स कहा था. और ये RER के फ्रैगमेंट्स हैं, राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन पार्टिकल्स. सो निसल्स ग्रैन्यूल्स आर ऑल्सो फाउंड ओनली ऑन डेंड्राइट्स एंड एक्सॉन्स. सो दिस इज अ बेसिक थिंग विच वी हैव रेड. नाउ लेट्स ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चंस. नाउ फंक्शनल यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम इज न्यूरॉन. बाकी जो तीनों ऑप्शंस हैं वो न्यूरॉन के ही पार्ट्स हैं. एक्सॉन जो इंफॉर्मेशन लेके आगे जा रहा है, एफरेंट फाइबर. डेंड्राइट जो इन्फॉर्मेशन लेकर आ रहा है, afferent फाइबर. साइटॉन दिस इज द सेल बॉडी, एंड ऑल दीज थ्री टुगेदर फॉर्म्स द न्यूरॉन विच इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम. नाउ नर्व सेल्स डू नॉट डिवाइड बिकॉज दे डू नॉट हैव, वी हैव जस्ट रिटन, इनमें सेंट्रियोल या सेंट्रोसोम नहीं होता,
हम पढ़ चुके हैं दो सेंट्रियोल 90 डिग्री पे मिलकर सेंट्रोसोम बनाते हैं. सो दे डू नॉट हैव सेंट्रोसोम, दैट इज वाई दे डू नॉट डिवाइड. नाउ फोर हेल्दी पीपल इन देयर 20s गॉट इन्वॉल्व इन इंजरीज रिजल्टिंग इन डैमेज एंड डेथ ऑफ फ्यू सेल्स ऑफ द फॉलोइंग. Which of these cells are least likely to be replaced by new cells? That means कौन सा cell है जो divide नहीं होगा, नया cell नहीं बनेगा. Students, हमारी life में हम neurons का एक fixed number लेकर पैदा होते हैं. They do not divide. And as we age, these neurons gets degenerated. That is why with age our memory and our senses they gets deteriorated. We'll talk about this in detail in the nervous system. So न्यूरॉन्स जो हैं वो सबसे कम, हमने पढ़ा भी था, लीस्ट रीजनरेशन पावर होता है नर्वस टिश्यू में. सो दिस इज द आंसर. बाकी लिवर सेल्स जो हैं वो बन जाएंगे. ऑस्टियोसाइट्स बोन सेल्स वो तो लगातार फॉर्म हो रहे हैं ऑस्टियोब्लास्ट से. मालपीगियन लेयर ऑफ स्किन स्किन की लेयर्स तो लगातार रिप्लेस होती हैं. सो आंसर इज ए न्यूरॉन्स. इट हैज लीस्ट रीजनरेशन पावर, दे डू नॉट डिवाइड. Now, which one of the following part is covered by fatty sheath? Fatty sheath मतलब जो lipid की बनी हुई है. They are talking about myelin sheath. और myelin sheath कहाँ पर present है? ना तो dendrites पे, ना soma cell body पे, but it is around the axon. So, it is present around axon. So, the answer is A, that is axon. Now, neuroglia are. Neuroglia, which are the supporting cells or the protective cells, and we have just seen that astrocytes, Schwann cells, oligodendrocytes, microglia, these are the various types of neuroglia cells. Let's see the options: microglia, astrocytes, oligodendrocytes. All of these are neuroglia cells. So with this, students, we have completed the discussion part of animal tissue in the chapter of structural organization in animals. From the next class we'll begin with the next topic in zoology. Till then, a very happy learning and have a good day. Thank you.